हेलो गाइज, आ चुके हैं दोबारा से एक नई वीडियो के साथ आपके सामने। इस वीडियो में हम हमारे कस्टमर के लिए एक न्यू पीसी बिल्ड करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। गाइज, ये हमारा गीगाबाइट का H610 DDR4 मदरबोर्ड है। अब हम इसमें प्रोसेसर दिखाएं। इसमें यूज किया है प्रोसेसर जो i3 10th जनरेशन। इसको अब मैं एक बार आपको खोल के दिखा देता हूँ आपके सामने। i3 10th जनरेशन प्रोसेसर, ये देखो, आप देख सकते हो प्रोसेसर, ये i3 10th जनरेशन। हम इसको अब बोर्ड में लगा रहे हैं। इसको बिल्कुल ध्यान से लगाना होता है, अगर थोड़ी सी भी गलती हो जाए बोर्ड नो डिस्प्ले हो जाता है। देखो, इसमें कट होते हैं, उनको बारीकी से देख के एक दूसरे के सामने मिलाए। अब हमने लगा दिया इसको और ये अपने आप निकला है, देखो। अब इसके ऊपर ये फैन लगाएंगे। ये पेस्ट लगा हुआ है, इसके ऊपर ही ये इसमें फैन लगा देते हैं। फैन के लॉक अच्छी तरह से दबा दिए, ये नीचे से, हाँ, ये लॉक हो गया है। ये बोर्ड में इसकी वायर को लगा देते हैं। इसमें हम क्रूशियल की 8 GB DDR4 रैम यूज करेंगे। क्रूशियल कंपनी की 8 GB DDR4। लो, अब इसको बोर्ड में लगा दिया जाता है। तो हम इसमें विंडो करके डिस्प्ले चेक कर लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट ओरिजिनल विंडो की पेन ड्राइव, इसमें पावर आ गई है। डिस्प्ले आ गया है, इसमें विंडो 10 कर दी गई है। ये विंडो 10 इंस्टॉल। तब तक विंडो इंस्टॉल होती है, आप चैनल को लाइक और शेयर कर दें। विंडो 10 प्रो, ये कस्टमर ने पुरानी हार्ड ड्राइव दी थी लगाने के लिए, तो इसमें पार्टीशन थे उसके। विंडो 7 के और डिलीट करके ये विंडो 10 स्टार्ट हो चुकी है। ये हमारा पीसी विंडो 10 के साथ रेडी है। अब हम इसको कैबिनेट के अंदर मदरबोर्ड को लगा देते हैं। मदरबोर्ड के पेंच अच्छी तरह से लगा दें ताकि कोई भी वायर वगैरह निकालते वक्त बोर्ड में परेशानी ना आए। ये SMPS के तार लगा दिए गए हैं। ये पावर, ये वायर वगैरह की अच्छी तरह से फिटिंग कर देते हैं। ये एक USB की होती हैं पोर्ट, फ्रंट लाइट के होते हैं। बड़े ध्यान से लगाएं इनको।
पावर रीसेट, HDD प्लस माइनस, फ्रंट पैनल, HDD केबल, ये एक नया पीसी तैयार हो जाएगा। ये छोटी कैबिनेट यूज की गई है इसमें फॉक्सिन की। मदरबोर्ड काफ़ी हैवी है, H610 DDR4, प्रोसेसर भी i3 10th जनरेशन। ये इसके फ्रंट पैनल के वायर लगा दी गई हैं और फिर इसके बाद कैबिनेट को बंद करके